तो हेलो गाइस, आज हम लोग जा रहे हैं एक फ्रिज की कंप्लेन पे। तो हम लोग घर से निकल दिए हैं। उसके बाद देखिए कस्टमर के हम लोग पहुंच गए हैं और यही फ्रिज है जिसकी हमारे पास कंप्लेन आई थी, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके कंप्रेसर वायर चूहों ने काट दिया है और एकदम एंडिंग पॉइंट से काट दिया था। फिर उसके बाद हम लोगों ने इसका फ्रीजर डोर खोला, फिर इसका अंदर से वायर घसीटा और देखिए जोड़ दिए हम लोग इसका वायर। उसके बाद हम लोग फ्रिज स्टार्ट करके देखे और फ्रिज ओके हो गया। फिर हम लोगों ने कस्टमर से अपना विजिटिंग चार्ज लिया